सिंपल इंसान की तरह चल गया। ये तोता झगड़ालू है, तोता इसको काटने आता है, ये नहीं इसको कुछ करता ये है। उसको डर लगता होगा, हो सकता है उसको डरता होगा कि ये हमको नुकसान बड़ा, ये पहुंचाएगा। बड़ा दिखता है ना, फिर भी बिना गलती के काट लिया तुमको, काटा मिठू, तुमको काट लिया है, फिर आ रहा है। इतनी सी तो तुम हो। मिला।